गायीच्या शेणापासून साकारल्या गणेश मूर्ती देवलापार येथील गौ विज्ञान अनुसंधान केंद्रात पर्यावरणपूरक अनोखा उपक्रम पर्यावरण संवर्धन आणि पारंपरिक मूल्यांचा संगम साधणारा हा अभिनव उपक्रम देवलापार येथील गौ विज्ञान अनुसंधान केंद्रात सुरू करण्यात आला आहे येथे गायीच्या शेणापासून आणि लाकडाच्या भुकटीच्या मिश्रणातून गणेशमूर्ती तयार केल्या जात आहेत नागपूर जिल्ह्यातील रामटेकजवळ देवलापार येथे मुरोपंत पिंगळे यांच्या प्रेरणेने श्यामजी बल्लाळ यांनी स्थापन केलेल्या या संस्थानात सध्या सुमारे एक हजार गायींचे संगोपन केले जाते येथे दहापेक्षा अधिक गौवंश प्रजातींचे संगोपन मोठ्या मायेने व आदराने केले जाते गायीपासून मिळणारे दूध दही ताक लोणी आणि तूप यांसारखे पोषक पदार्थ तर उपयुक्त आहेतच पण तिच्या मूत्र आणि शेणातून बनवलेले जैविक खत पर्यावरणास हितावाह ठरत आहे आणि जमिनीची सुपिकता वाढवत आहे ग्रामीण भागात शेणापासून बनविलेले उपलेख अजूनही इंधनासाठी वापरले जातात हिंदू समाज शतकानुशतके गोपूजन करीत आला आहे स्वातंत्र्यवीर सावरकरांसारख्या विचारवंतांनीही गायीच्या उपयुक्ततेवर भर दिला आहे या पार्श्वभूमीवर देवलापारी येथील हे संस्थान भक्त एक गौशाळांतून संशोधनाचे महत्वपूर्ण केंद्र म्हणून विकसित झाले आहे सीईओ डॉक्टर मनोज तत्ववागी यांनी सांगितले की गणेशोत्सवात निसर्गपूरक व पर्यावरणात हानी न पोहोचवणाऱ्या मूर्तींची मागणी वाढत आहे गोमय का उपयोग विभाग कला विभाग गोविज्ञान अनुसंधान केंद्र की एक बहुत बड़ी उपलब्धि है और उसी सीरीज में उसी श्रृंखला में हमने इस साल आप देख सकते हैं गोमय गणपति इनको हम मार्केट में ला रहे हैं हमारे आपने देखे हैं कि बहुत सारे संख्या में गोमय गणपति तैयार हैं ये सभी पूरी तरीके से गोमय निर्मित हैं अतः बहुत ही हल्के हैं यानी एक मूर्ति आप देख सकते हैं ये जो मूर्ति है तेरह इंच की मूर्ति और मुश्किल से चार सौ ग्राम और ये विशुद्ध गोमय की बनी है और इसमें जिसको हम बाइंडिंग एजेंट कहते हैं वह भी ऑर्गेनिक है, अर्थात इसमें मिट्टी भी नहीं है तो आप इस साल इस वर्ष यह गणपति को अपने घर पर स्थापित कीजिए दस दिन या जैसा भी है आपके घर की रूढ़ी परंपरा के हिसाब से इनका विसर्जन आप घर में ही एक बड़े बाल्टी में कीजिए जिससे ये एक से दो दिन में जब विसर्जित होगी तो आपके घर में ही एक बड़ी बाल्टी में गोबर गोबर खाद तैयार रहेगी आप अपने सोसाइटी में आप अपने घर के आसपास जो वृक्ष हैं उसमें उनको गोमय कर सकते हैं तो इससे सबसे बड़ा फ़ायदा सबसे बड़ा एक सहारा मिलेगा पर्यावरण को बाक़ी आप आगे जानते ही हैं कि मिट्टी की मूर्तियाँ या और चीज़ों की इससे पानी के स्रोत में क्या परेशानियाँ होती है अगर ऐसी मूर्तियाँ जलाशयों में भी गई तब भी वह एक दो दिन बाद में गोमय में परिवर्तित होकर किसी भी प्रकार की पर्यावरण को हानि नहीं पहुंचाएंगी अतः ये विशुद्ध रूप से पर्यावरण प्रेमी गोमय मूर्तियां हैं जो आपके समक्ष गोविंदान अनुसंधान केंद्र ला रहा है आप उनका उपयोग अवश्य करें और हमारी एक वेबसाइट डब्ल्यू डब्ल्यू g o गो विज्ञान शॉप डॉट कॉम जी ओ वी आई जी वाई ए एन एस एच ओ पी डॉट कॉम पर इस बारे में आपको पूरी जानकारियाँ मिल जाएंगी कहाँ से प्राप्त करना कैसे प्राप्त करना है वो आप सबको पता चल जाएगा मेरा आपसे एक अनुरोध है कि गौमय और पंचगव्य को जरूर अपनाइए जीवन में शुद्धता लाइए और गौ माता को संरक्षण करने का जो कार्य है उसमें इन चीजों को समर्थन देके बढ़ावा देके उपयोग में लाके खरीद के आप उस गौरक्षा कार्य में जरूर सहभागी होइए गौ माता की जय नमस्कार त्यामुळे गाईच्या क्षरणापासून तयार केलेला गणेश मूर्ती हा एक अभिनव व पर्यावरण पूरक पर्याय आहे या उपक्रमामुळे केवळ धार्मिक श्रद्धा नाही तर पर्यावरण रक्षण जैविक शेती आणि ग्रामीण अर्थव्यवस्थेलाही नवा उभारी मिळणार आहे आमचा हा मूर्ती विभाग आहे आम्हाला गणपती बनवायच्यासाठी पहिले अगोदर एक किलो पावडर त्याच्यामध्ये दोनशे ग्राम लकडी मैदा पावडर आणि मग आम्हाला त्याला बॉन्डिंग करावं लागते पाणी लिमिटेड घ्यावं लागते त्याच्या हार्ड म्हणजे भिजवायचं त्याच्यानंतर बॉन्डिंग झाल्यावर भिजवून झाल्यावर सासं घ्यायचं ससाला ऑइल लावायचं ऑइल लावल्यानंतर त्याची भराई होतो आणखी मग मोलमधून त्याला पुन्हा हे केल्यावर फिनिशिंग केल्यावर काढून सनेरी ठेवला जातो मूर्ती साश्यामधून काढल्यावर आम्हाला ते थे ठेवावं लागते आतमध्ये पंधरा दिवस त्याच्यानंतर आम्ही उन्हीमध्ये काढतो त्याच्यामुळे ते मजबूत मूर्ती होऊन जाते मग फिनिशिंग करतो मग ते मूर्ती तऱ्हेने कम्प्लीट होऊन जाते जैसे कि अभी गणेश उत्सव आने वाला है अभी हर घरों में छोटे छोटे गणपति बटेंगे मैक्सिमम लोग क्या करते हैं पी पीओपी के गणपति यूज़ करते हैं तो उससे क्या होता है जल प्रदूषण होता है तो वो नहीं होना चाहिए इसलिए हम यहाँ पे पूरा देश गाय के गोबर से बनाए हुए गणेश की मूर्ति है जो हम यहाँ पर बनाते हैं इसमें हमने मैदा लकड़ी पाउडर और सिर्फ गोबर का यूज़ करके इसको नेचुरल पद्धति से बनाया है यहाँ हमारे यहाँ पर बिक्री के लिए अवेलेबल है क्या आप भी चाहते हैं जटिल रोगों पर विशेष रूप से आयुर्वेदिक उपचार तो मिलिए सतहत्तर वर्षों से आयुर्वेद सेवा में लगी हुई शिवशंकर आयुर्वेदिक एजेंसी अनुभवी वैद्य डॉक्टर सभी प्रसिद्ध कंपनियों की दवाइयाँ और सभी प्रकार की जड़ी बूटियों और रोग प्रतिकारक शक्ति बढ़ाने के लिए कई प्रकार की दवाइयाँ प्राप्त करने का एकमात्र विश्वसनीय स्थान हमारे यहाँ सभी प्रतिष्ठित कंपनियों की दवाइयाँ उपलब्ध है समय सुबह दस बजे से रात नौ बजे तक तो फिर इंतजार किस बात का महाजन मार्केट के पास टेम्पल बाजार रोड सीताबर्डी नागपुर एट सिक्स जीरो फाइव टू फोर फाइव जीरो एट जीरो नाइन डबल वन टू जीरो सेवन नाइन ट्रिपल जीरो